कॉम स्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाइट प्रत्येक अपडेट साठी ई e सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या राज्यात दिवसेंदिवस वाढत असणाऱ्या गुन्हेगारीच्या घटनांनी पोलीस प्रशासनाच्या कारभारावरती प्रश्नचिन्ह उपस्थित होत आहेत यातच आता कोल्हापुरातील हातकणंगणे तालुक्यातून एक धक्कादायक घटना समोर आली आहे तालुक्यातील माले इथं व्यवसायामध्ये धुमसत असलेल्या वादातून दोन वेटर्सना चौघांनी बेदम मारहाण केल्याची घटना समोर आली आहे एवढंच नाही तर थेट डोक्याला पिस्तूल लावून मारहाण करत गाव सोडून जा नाही तर पत्नीवरती बलात्कार करायला लावीन अशी धमकीही देण्यात आली झालं असं की, की कोल्हापुरातील हेरले इथल्या बाबा हॉटेल आणि सावली हॉटेल शेजारी शेजारी आहेत काल दुपारी तीन वाजता बाबा हॉटेल नजीक असलेल्या पाणटपरीमध्ये सावली मध्ये काम करणारा अभिषेक छत्री भोपारी आणि जितू कुमार हे दोघे जण थांबले होते संशयित आरोपी मनोज कांदे यांना बाबा हॉटेल मध्ये त्यांना दोघांना बोलवून घेतले तो मेनू कार्ड बघत असताना संशयित आरोपी मोहम्मद कुरेशी प्रवीण पाटील आणि मनोज कांदे यांनी अभिषेक याच्या सोबत असलेला जितू कुमार याला हॉटेलचं मेनू कार्ड का बघितलंच म्हणून काठीनं आणि लोखंडी रॉड न पाठीवरती पायावरती मारहाण करून जखमी केलं तसेच संशयित आरोपी टिपू सुलतान खलिफा यानं अभिषेकच्या डोक्याला पिस्तूल लावून दारू पाजली आणि त्याचा व्हिडिओ काढला तसंच त्याला मारहाण देखील केली अभिषेक छत्री भोपारी याला जबरदस्ती करून तू तु आणि तुझी बायको उद्याच्या उद्या निघून जा नाहीतर तुझ्या बायकोवरती बलात्कार करायला लावी अशी धमकी दिल्याची तक्रार अभिषेक यानं हात पोलिसात दिली आहे हो सर मी मेरा नाम अभिषेक बोगटी छेत्री आहे आय एम फ्रॉम नेपाल जस्ट अभी मैं वो कर रहा हूँ साउली पे वो कर रहा हूँ वन मंथ रनिंग जस्ट वन मंथ हुआ अभी आया हुआ uh, कल इंसिडेंट क्या हुआ एक्चुअली सर हम लोग चिकन लेने गए थे एक्चुअली चिकन लेने गए थे हाइप्रो में सुधर एक पान दुकान था पान दुकान में आ, उसको गुटका चाहिए था तो उसको मेरे गुटका चाहिए था गुटखा खरीदने के लिए उधर था ऐसा उधर उन्होंने मुझे बुलाया बुला के काउंटर में एक थप्पड़ मार लिया डायरेक्ट मार दिया उसके बाद इसको अंदर डालो बोल के अंदर डाल के अच्छा एनिमल टैग इतना भी ऐसा बिहेवियर किया कि सर जंगली जानवर को भी ऐसा नहीं मारते होंगे मैं मे, मेरे पीछे इतना वो पूरा होल बॉडी पेन हो रहा है होल बॉडी में दाग इतना मार रहा है कल के दिन ही सुबह कल के दिन से तू सावली में रुका ना तुझे मार डालूंगा तेरे बीवी को भी मार डालूंगा मेरे बीवी को इतना गंदा गाली दिया है इतना गंदा गाली दिया है एक नॉर्मल इंसान वैसा बिहेव कर ही नहीं सकता सर उसने क्या तो लिया था नशा करके ऑल स्टाफ ने मारा सर ऑल स्टाफ वॉचमैन छोड़ के ऑल स्टाफ ने मारा है मुझे विदाउट रीजन मैं अभी भी शौक हूँ मेरे को क्यों मारा क्या हुआ एक रीज़न भी नहीं था विदाउट रीजन ऐसे मारा ऐसे धमकी देता है गन लगाता है एक तुझे मार डालूंगा बोलता है ये बात नहीं हुआ ना तो वुमेन बींग ऐसा कौन करता है थोड़ा फीलिंग्स भी नहीं है उसके ऊपर ऐसा ऐसा बिहेव किया एनिमल टाइप का बिहेव बीबी के बारे में क्या बोला बीवी के बारे में तो क्या कह तेरी बीवी को बोला रेप कर दूंगा ये टाइप का बात करता है तेरी बीवी को चोटता हूँ मतलब पूरा इतना रफ वर्ड इतना रफ वर्ड बोला है ऐसा मैंने अभी तक ट्वेंटी फोर ईयर हुआ अभी तक तो मैंने इसे टायर मैं आउट ऑफ कंट्री से हूँ सर मैं इंडिया से नहीं हूँ मैं नेपाल ने से हूँ सर मैं इधर काम करने के लिए आया हूँ मेरे को दुनियादारी मालूम नहीं इधर वन मंथ ही हुआ है बेकार में मुझे मारो सर मेरे को छोड़ दीजिए बोले मैंने मेरे दिमाग में ऐसा भी चल गया था कि मैं मर जाऊँगा आज ये हाउट्स से मेरे ये हाउट्स आ रहा था मेरे अंदर क्योंकि थर्टी थर्टी फाइव मिनट उन्होंने मुझे मारा है सर रिवॉल्वर लगाई थी रिवॉल्वर लगा के सर दारू पिलाया जबरदस्ती सर अभी तक नहीं किया था दारू पिलाया जबरदस्ती एक हद से हद से ज्यादा कर दिया हद से ज्यादा इतना दुश्मन क्या हुआ अभी तक समझ में आया मैं अभी तक शौक हूँ मारा सपना है कि क्या है सोच रहा हूँ मुझे समझ में नहीं, नहीं आ रहा है सर डर भी लग रहा है इस धमकी देता है मैं बाहर से हूँ मेरे बीबी साथ में ठीक कुछ भी कर सकता है मुझे डर भी लग रहा है दमनिया प्रकरण संशोधित आरोपी टीपू सुल्तान खतीब मोहम्मद कुरैशी प्रवीण नाथा पाटील मनोज संजय कांदे यांच्या विरुद्ध हातका नंग्रे पोलीस ठाण्यात गुन्हा नोंद झालाय तर दोघा जखमींना उपचारासाठी कोल्हापुरातील शासकीय रुग्णालयात दाखल करण्यात आले महाराष्ट्रातील सर्व बातम्यांचे विश्वासार्ह व्यासपीठ सकाळच्या सर्व सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मला लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा तसंच सर्व नोटिफिकेशनसाठी बेल आयकॉन प्रेस करायला विसरू नका